Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. तेरे नाम का कुत्ता पालूं साले, भौंकने को आता नहीं और काटने को आ गया। हाँ, छोड़ यहां से। नया नया दरोगा बना है इसलिए तुझे माफ करता हूं। तू मेरी दरिंदगी को पहचानता नहीं, इसलिए तुझे माफ करके तेरे साथ इंसाफ करता हूं। मुझसे टकराएगा तो टूट के बिखर जाएगा, तेरे पैर उधर गिरेंगे और तेरा सर इधर आएगा।